السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیا حال چال ہیں جناب؟ بھیا سہیل ہمارے ساتھ ہیں، پیچھے راشد چاچا، اور ہم لوگ اس وقت رواں رواں ہیں الحدریات آئی لینڈ کی طرف۔ تو جناب متی بھائی، الحدریات آئی لینڈ جو ہے جی، اس کے بارے میں ذرا بتائیں۔ یہ وہیں جا کے پتہ چلے گا آپ کو صحیح طریقے سے کہ یہ نیا ایک آئی لینڈ ہے، اس پہ ایک باقاعدہ پل بنایا گیا ہے، بڑا لمبا چوڑا زبردست قسم کا، اور اس پل کو آپ کراس کریں گے انشاءاللہ۔ ہم کوشش کریں گے اس کی ویڈیو بنائیں، رکنے کی اگر کوئی چانس ہو تو پھر رک کے جو ہے وہ اس کی ویڈیو وغیرہ تصویر وغیرہ نکالیں گے، آپ کو دکھائیں گے۔ ابو ظہبی کے اندر سٹی کی طرف جاتے ہوئے یہ پڑتا ہے، ایگزیبیشن سینٹر والی جو روڈ ہے بس اسی کے اوپر ہے۔ ہم رواں دواں ہیں اس وقت، 100 miles per hour کے حساب سے گاڑی جا رہی ہے۔ صحیح ہے جناب، اس سے زیادہ اوپر جانے پہ میرے خیال سے 120 کا روڈ ہے یہ۔ جناب السلام علیکم جناب، یہ ایگزیبیشن سینٹر کے آگے ابوظہبی کی جتنی بھی ایگزیبیشنس لگتی ہیں وہ یہیں کہیں لگتی ہیں، اور یہ وہی ہے، کوئی اس کو مچھلی والی بلڈنگ کہتا ہے، ایڈنیک کی بلڈنگ ہے یہ، ٹیڑھی میڑھی بلڈنگ ہے یہ۔ بقول ہمارے سول انجینئر کے، انہوں نے کہا تھا کہ ہم نے بنائی تھی، تو دیکھ لیں بھائی کون سی یہ بلڈنگ ہے۔ یہ ہمارے سائیں تھے، سائیں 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 تھے، عجیب مچھلی کی طرح کی یہ بلڈنگ بنائی ہوئی انہوں نے۔ ہو جائے گا اور یہ ملٹری آ گئی جی، ایمبیسیز ایریاز ہے اس کے پیچھے جناب، ساری ایمبیسی ہیں، پاکستان، ایران، افغانستان، جاپان، سب جگہ کی ایمبیسیز ہیں، سارا ایمبیسی ایریا ہے۔ اس روڈ پہ آتی ہے، بڑے خوبصورت قسم کے پھول لگائے ہوئے انہوں نے، پھول سمجھے بھائی۔ اس وقت سورج بڑی آب و تاب سے چمک رہا ہے۔ یہ سہیل بھائی کی سٹی ہے، سمجھے بھائی، یہ سہیل بھائی ہمارے جو ہے وہ اس وقت چاوا پینے میں لگے ہوئے ہیں، کارنش روڈ کی طرف جا رہے ہیں بھیا۔ سیٹ آپ نے چائے پی لی؟ پی لی، پہلے نیلی پھر پی لی، ایسا ہے ان کی بڑی اچھی بات۔ یہ ہے کہ دیکھ رہے ہیں آپ، یہ جلیبی، راشد بھائی نے ہمیں جلیبی کھلانے، ہم نے ان سے فرمائش کری کہ بھائی جلیبی لے آؤ کہیں سے، تو بھائی دیکھو جمعرات کو تو جلیبی نہ ملی، لیکن یہ تازہ جلیبی ہے، بہترین ہے بھائی، بہترین جلیبی لیا۔ یہ بات بھائی، ادھر پارک بنا ہوا ہے، اور یہ ہے سگنال آ گیا، سگنال اور جناب پل کی طرف تشریف لے کے جا رہے ہیں، بڑا اونچا پل لگ رہا ہے، یہ دور سے ہی نظر آ رہا ہے، بھائی شابش، یہ کرنگی والا پل لگ رہا ہے بالکل، ابھی ایسا لگ رہا ہے کرنگی کا پل آ گیا، یہ کرنگی والا ہی ہے، کرنگی کی طرف جا رہے ہیں ہم۔ شاہ فصل ٹو کرنگی روڈ، ٹرن رائٹ۔ کوئی رومانٹک سا گانا لگا لیں، یہ تو خود ڈھونڈنے پھر اس میں وہ ہے، یہ تو تیز والا ہے، ہمیں زیادہ تیز نہیں جانا ہے، ہمیں بڑا شلو شلو کرنا ہے، کوئی نہیں، اس میں سے پتہ نہیں چلتا، کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو کرنی پڑتی ہیں۔ ریکارڈنگ آ جائے گی بھائی، کیا بات ہے، شلو شلو گاڑیاں جا رہی ہیں بھائی، اوپر کیا وجہ ہے، ایسا تو نہیں راستہ بند کیا ہوا ہے؟ بھائی سات سمندر پار، یہ سات سمندر، یہ پار تو تیرے پیچھے پیچھے آ گئی، یہ اس بندے کے پیچھے آ گئی، سات سمندر پار، دیکھیے گا ذرا اس طرف، ذرا بتائے کدھر ہے بھائی یہ بندہ جو ہے، لیکن ملی یہاں پہ بھی کچھ نہ، یہ کیا کر رہے ہیں، چھ چھ گاڑیاں اوپر چھوڑ رہے ہیں، کیا ہے، چھوٹا ہے، بہت کم ڈیوریشن، نہیں اوپر کی طرف پل جا رہا ہے، واپسی نیچے بھی آ رہا ہے، یہ کیا ہے، یہ کیا طریقہ ہے، کھل جا سم سم، یہ بھائی سات سمندر پار میں بھی انہوں نے ریپ ڈال دیا، ایسی بات ہے،
बातें नहीं करो। लो जी हमने ये क्रॉस कर लिया, वी हैव क्रॉस्ड। यार ये पेडेस्ट्रियन भी लगाया हुआ इन्होंने साइड में मेरे ख्याल से। हाँ जी पहिया पहिया चलने का भी रास्ता है और 80 की स्पीड है, बल्कि ट्रक की, हाँ वैसे गाड़ियों की 80 स्पीड है और वैसे ही है। दुबई वाले स्टाइल का इन्होंने पुल फुल बना दिया जनाब, आगे जो बिल्डिंग्स नज़र आ रही हैं और इधर जो है वो पानी वानी की व्यवस्था है। ज़बरदस्त, कोई न्यू है? आहो जी बिल्कुल न्यू सा है, कोई 6-8 महीने हुए इसको खुले। ये ट्रैक बना हुआ है बकायदा भाई साइकिलिंग वाइकलिंग के लिए, मेरे ख्याल से वो जा रहा है साइकिल वाला। सही बात है, साइकिल लानी चाहिए थी। ओ भाई ये अमेरिका वाले स्टाइल का पुल बना हुआ है उन्होंने, इस तरह का भाई रोड पे बना के, कैमरे शैमरे लगे हुए ज़बरदस्त। अभी हमने ए भाई, और जब आगे हम उतरेंगे तो ज़बरदस्त भाई, बड़ा पारा व्यू है। इधर भी पानी पानी है ऊपर और आगे तो फिर सही समंदर। ये एक आइलैंड है तो आइलैंड के दरमियान में इन्होंने जो है बना लिया है। तो भाई हमारी कोशिश होती है हम ऐसी चीज़ें एक्सप्लोर करते रहें, सिस्टम में देखते रहते हैं आगे को। इस अस्ट्रेट जाएंगे हम, अस्ट्रेट चलेंगे। हम भी कोशिश करेंगे वॉक वॉक करने की अगर मौका मिला तो। आगे पार्किंग देखनी पड़ेगी और चलो जी हम पहली दफा भी है यहाँ पे आइलैंड पे आए कहीं। कर दो बंद कर दो, पब्लिक टमाटम और टनाटन मौजूद है यहाँ पे उन लोगों के लिए भाई जो आना चाहे। बस बस नहीं आती है, ओन कन्वेंस चाहिए यहाँ पे, समझे भाई, बस की कहानी नहीं है। तो या फिर साइकिल लेके आ जाओ, समझे ना, कोई इवेंट वेंट हो रहा है यहाँ पे तो बल्कि ये रखते हैं क्योंकि एक नया आइलैंड इन्होंने डेवलप करने की कोशिश की है, तो उसके लिए जो है वो यहाँ पे कोई फीचर्स लगा रहे हैं कि भाई इस तरह की चीज़ें होंगी ताकि पब्लिक आए देखे। अभी कुछ अर्से बाद हो सकता है टिकट लग जाए, अभी पता नहीं टिकट का पता नहीं है हमें कि टिकट विकेट है या नहीं तो है, इसलिए हमने जल्दी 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 कर लो। और इन्होंने रेस्ट एंड कैफे वैफे बना दिया और सलवार कमीज वाली पब्लिक भी नज़र आ रही है यहाँ पे, इसका मतलब सभी हैं, सब लोग हैं। तो पाकिस्तानी कौम तो चांद पे भी मौजूद है, वहाँ पर भी गुटके निसार चल रहे हैं। आने जाने वाले जितने भी एस्ट्रोनॉट्स होते हैं उनको जो है वो पान गुटके की व्यवस्था वहाँ मौजूद है, समझे मेरे भाई। ये मीनी मीनी हवाएं चल रही हैं भाई, बड़ी ज़बरदस्त। ब्लॉगिंग करेंगे ये लियारी वाली कॉम भी मौजूद है यहाँ पे माशाल्लाह से, भाई लियारी वाले भी आ गए। ये क्या है भाई, ये तो गलत हो रहा है हिसाब किताब, क्यों ये इधर से क्रॉसिंग नहीं होनी चाहिए थी वैसे, खैर बहरहाल। ये भाई साइकिल वाइकल पे, यार साइकिल होनी चाहिए यार, भाई साइकिल हो राशिद भाई, साइकिल इधर मिलेगी भाई, साइकिल लेके आनी है आपने। इधर को मोड़ लेते हैं यार, इधर को ले लेते हैं, इधर लेफ्ट करो, लेफ्ट राइट नहीं भी करो, जगह ढूंढो। तो भाई ये अपने क्लिफ्टन वाले घोड़े भी मौजूद है यार यहाँ पे ना, किधर है ये, आ गया घोड़े आ गए भाई, क्लिफ्टन वाला हिसाब किताब है यहाँ पे। ₹5 सवारी मेरे भाई, देखो आप दूसरे कंट्री में हैं और यहाँ का उसूल और वो फाइन बड़े होते हैं, तो आपकी ₹2 की पिकनिक के चक्कर में ₹200 की आपके ना लग जाए, तो बहरहाल आप एहतियात कीजिए। ले भाई ये घोड़सवार घूम रहे हैं यहाँ पे, मुझे लग रहा है कोई हॉर्स राइडिंग हो रही है। ये हम फिर गलत क्यों जा रहे हैं, नहीं है पैदल का रास्ता है और हम ऊपर जा रहे हैं। नहीं ये गाड़ियाँ भी किस तरह आई हुई है ना, जी यार ये है ना पार्किंग, आजा पार्किंग जस्ट फॉर आई तो शलार असली बिहार है ता फिर आउन दे। ओके ला ला मैं आसी फुटोर बराका
भैया पिंक है ये, मुझे लग रहा है ये औरतों की कोई मीटू वाली मार चल रही है यहाँ पे, पिंक कार्रवाई नहीं है ये तो, सारे मर्द चला रहे भाई गाड़ियाँ, घोड़े पे तो सारे मर्द है, इक्वालिटी की बात कहाँ से आ गई फिर यहाँ पे, है पिंक कारवान चल रहा है ये, और ये भाई साहब गाड़ी निकाल रहे हैं तो मेरे भाई यहीं लगा लेते हम, या तो अगर इनका निकालने का प्रोग्राम है तो आगे भी रास्ता है, आगे भी है, आगे भी है, आगे भी है, सर जी आप आगे भी लगा सकते हैं, बहुत सारी जगहों पे यहाँ पे फुल आपको पार्किंग की पार्किंग मिलेगी, यू कैन पार्क हेयर, पार्क ओवर एवरीवेयर यू कैन पार्क। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। ये जनाब हम लोग पूरे पूरे लोग जो है इस वक्त जो है वो लैंडिंग कर चुके हैं। राशिद भाई आप ही आ जाओ ना यार, फोकस कैमरे के अंदर रिश्तेदारियाँ निकाल रहे हो यहाँ पे, इधर उधर सलाम दुआ करिए, सलाम किस सलाम पहुँच जाने वाला है दूर से, वेव कर शेख राशिद है, ये शेख राशिद मखदूम जी है ना, मां जी। तो ये चल रहा भाई, ये पिंक कारवान है, ये भाई पिंक कारवान, आगे देखें भाई कोई हिसाब किताब अरबी ने बनाया हुआ, चलते हैं देखते हैं। अस्सलाम वालेकुम, ये भाई पिंक कारवान क्या जो है वो है हिसाब किताब चलता हुआ, ये हमारे शुरता और फौजी वौजी खड़े में कुछ ना कुछ चल रहा है यहाँ पे, ये भैया घोड़े वोड़े वाले को देख लें हम भी चल के, मैक्सिमम ग्रुप ये कोई ओपनिंग चल रही है यहाँ पे राइडर्स, वो आ रहे हैं ना भाई, ये घुड़सवार सारे आ रहे हैं भाई, अच्छा पिंक है इसमें लेडीज भी शामिल है, ये अच्छा ये और आगे लीप्स स्टार्ट किए हुए हैं कि भाई इस तरह का है, ये रेस का प्रोग्राम मेरे ख्याल से हम मुनक्कद किया जाएगा, वो तो मना नहीं कर रहे ना यार। तो भाई हवा बड़ी ज़बरदस्त है यहाँ पे चल रही है और चारों तरफ समंदर और बीच में मेरे भाई गांव में रहते हैं, ये शाबी गांव है, शाबी असल में गांव मेरे भाई, ये बास्केटबॉल चल रही है यहाँ पे और ज़बरदस्त, एक तरफ बास्केटबॉल है और एक तरफ ये बच्चों का प्रोग्राम। मदी भाई ये क्या रनवे बनाए हुए, हेलीकॉप्टर बनाए हुए क्या, हेलीपैड वगैरह हो कोई बना हुआ भाई, ये बन गया बच्चों का, इधर से चलो यार, इधर मैं सिगरेट पी लूँ मे बी, ये भाई बच्चों के लिए बड़ा अच्छा है, खास तौर पे हमारे उन भाइयों के लिए जिनकी फैमिलीज जो है यहाँ पे यूएई में मौजूद हैं, समझे ना, ये बच्चों का पूरा हिसाब किताब लगा हुआ इस तरीके का। हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, भी फायदा हो रहा है, आप जनाब जारी रखें अपनी जो है ना बयान जारी रखें, हाँ, ये जो हम वॉक कर रहे हैं और ये जो हम हवा खा रहे हैं, हाँ, इसका बड़ा फायदा होता है, ये कोरोना वायरस से फ्री है बिल्कुल, हाँ ये कोई हर चीज से फ्री है बहुत, और वो भाई उस साइड पे जो है वो उसके कोर्ट थे बास्केटबॉल के, अब ये मेरे ख्याल से फुटबॉल का छोटा सा ग्राउंड बनाया हुआ, और आर्टिफिशियल नहीं है ये, मेरे को भी ऐसे ही लग रहा है आर्टिफिशियल है ये मेरे भाई, ये तो हाँ ये भाई प्लास्केट वाली है भाई, बड़ी जबरदस्त बनाई हुई है ये, तो ये पिच जो है बड़ा अच्छा बनाया हुआ है इसका, बड़े तरतीब से काटे ज़बरदस्त, ये घास सही उगाई हुई भाई उन्होंने, और ये इस वक्त पुल का जो है मैं तुमको दिखा दूँ आप लोगों को, यार ये दूर से पुल ये इस तरह का बना हुआ है, ठीक है ना, ये यहाँ से सामने का भाई सिटी का नज़ारा, बीच में पानी है उसके बाद फिर ये दोबारा अबूधाबी, दूसरा अबूधाबी सिटी है, ये आपके ताज टावर हैं, आइकॉन टावर्स और ये सारे कुछ बने हुए, और यहाँ से उस दूसरी तरफ जो है वो बातिन बीच भी है, ये पुल आ गया आपका, बड़े ज़बरदस्त ग्राउंड बनाया भाई, घास यहाँ उग नहीं सकती तो इन्होंने आर्टिफिशियल ग्रास लगा दी भाई, एकदम
कुछ ना कुछ चल रहा है। सही है, बीच इस साइड पे आपका बीच है नहाने धोने का, और अम्ब्रेला वगैरह का इंतज़ाम है, और फिर ये यहाँ पे नहाने धोने का भी इंतज़ाम है पूरा सही हिसाब किताब, ठीक है ना। अरे वॉशरूम्स ये वो सब चीज़ बेहतरीन फॉर मेल्स एंड फीमेल्स। पूरा डस्टबिन वस्टबिन बनाए हुए इन्होंने लशपश, ये देखें बाकायदा लिखे हुए डस्टबिन पे भी कि अल उदरियात बीच का आई है, और आई थॉट कि ये सिरगेट वालों के लिए वाइट सैंड लाके डाली हुई है यहाँ पे, और वो वेंडिंग मशीन रखी हुई है, ठीक है जी। ये 3D व्यू आप इस वक्त जो है ये हम चलते हैं समंदर की तरफ पैर बचा के। हाँ अपनी चेयर्स एक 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 खरीद के लेके आए, तो लाइटिंग स्टार्ट हो गई भाई जल्ला, और सनसेट का मंजर हो रहा है पेश। ये भाई रोका हुआ पानी है, उधर काम चल रहा है, बहुत बड़ा ठंड वाला हिसाब किताब चल रहा है। ये आ गया जी बीच, ये बीच आ गया, और ये लाइफ गार्ड की छतरी। स्विमिंग पूल वाले स्टाइल का पानी चल रहा है भाई यहाँ पे, सुस्त और काहिल किस्म का पानी है, बहरुल काहिल का सुस्त रवि का शिकार है, क्योंकि ये सारी बात है कटा हुआ समंदर है, तो इसलिए इतना ज़्यादा वो नहीं है इसका। मोदी भाई ये आपने नोट किया? जी जी बोलिए। आप इस तरह करें ये पानी निकलता है। जी जी सही कह रहे हैं आप। क्या बात है आपकी, ये लाइटें वाइटें जलनी शुरू हो गई है भाई, ये चन्ना मामा भी है ऊपर। ज़बरदस्त जगह है भाई, थोड़ी सी गर्मी गर्मी होगी तो इंशाल्लाह फिर हम यहाँ पे स्विमिंग के लिए आएंगे भाई, और ये कुछ ना कुछ आगे समंदर के अंदर और निकाल रहे हैं, बना रहे, कंस्ट्रक्शन हो रही है जी। राशिद हम तो क्या, राशिद मख्तूम साहब आप जो है थोड़ा सा कुछ फरमाएंगे इस बीच के बारे में, आपको कैसा लगा, आपको फिर अगला प्रोग्राम क्या है, आना है फिर यहाँ पे लाजमी आएंगे, मदीन भी चलेंगे, यहाँ तो भी ऐसा ही है, पब्लिक यहाँ फैमिली ज़्यादा है। तो आप क्या चाह रहे हैं, आप भी आ सकते हैं जनाब, आपको भी नहाने के लिए जो है, आपको नहाने के लिए कोई बुरके की ज़रूरत थोड़ी पड़ेगी, ये बैठने लेटने के लिए भी आपके लिए मौजूद है। और राशिद भाई आप बैठ के देखें कंफर्टेबल आ रहे हैं आप, नहीं आ रहे हैं यहाँ पे, समझे ना भाई, ये टेबल कुर्सियाँ और ये छतरियाँ मेटल का नहीं बना हुआ, अरे आप चेक कर लेना, बैठ के देख लेना, प्लास्टिक टेक्नोलॉजी चल रहा है, बैठ जाइए बैठ जाइए, मीन मेख नहीं करे, पैसे नहीं है इसके। बैठ जा बैठ जा। ये असल में कुछ हमारे जो गरीब लोग होते हैं उनका ये हिसाब किताब होता है, परसेप्शन होता है कि वो कहीं अमीरी वाली जगह पे जाते देखते तो घबराए घबराए डरे डरे सहमे सहमे से रहते। हाँ भाई बहुत ज़बरदस्त यार, ज़बरदस्त किस्म की जगह है और बड़ी ग्रेट है भाई, समंदर बीच वीच और सब यार फ्री फंडे में बेहतरीन, फ्री ऑफ कॉस्ट, मतलब अभी कोई टिकट विकेट है नहीं यहाँ पे, तो बहुत ज़बरदस्त है, बहुत अच्छा है। ओके भाई अल्लाह हाफिज़। ये खाने पीने के स्टॉल लगाए हैं यहाँ पे, लव कैफ़े, बूम बर्गर, और बड़ी ज़बरदस्त खाने पीने की खुशबू आ रही है भाई यहाँ से, ये पूरा हिसाब किताब है। ये बच्चों के लिए साइकिलिंग, साइकिल चला रहा बच्चा, खूबसूरत बनाया भाई, बहुत ज़बरदस्त। ये क्या भाई, हल्लू हल्लू हल्लू, हाँ अच्छा ये इसका है, और ये कैरवंस के अंदर बना हुआ सारा, ठीक है ना, ये हमारे अरबी भाई लोग बैठे हैं, तो बड़ा ज़बरदस्त है। ओए होए होए हो, टिक्के की खुशबू आ रही है मेरे भाई, बारबेक्यू की बड़ी उधम किस्म की, बड़ी तेज किस्म, ऐसा नहीं करो यार। Yes.
सूरज गुरूब होने पे आ गया है और बड़ा मध्यम मध्यम, और ये इसका प्रोग्राम बता दिया, ब्लू फ्लैग रेड फ्लैग, भाई कब नहाना है कब नहीं नहाना है, क्या क्या करना है क्या क्या नहीं करना है, सारा उसका प्रोसीजर लिखा हुआ है। ठीक है जी, ये खुदरियात का झंडा और ये लाइट वाइट, और बड़ा ज़बरदस्त, मतलब नाइट में भी आप स्टे करें, वीकेंड के रात में आ जाएं, मौज मस्ती करें और इंजॉय करें। नारियल के खजूर के पेड़ भी लगाए हुए हैं यहाँ पे, ये भाई वापसी का सफर, ये स्टीक मशाई की मशवरा दे। टिकटॉक है आपका? नहीं, ये वीडियोस वहाँ पे चढ़ा के वहाँ से म्यूजिक डाल के। अच्छा मदी भाई एक बात है, ठीक है, एक दो वीडियोस मेरे को दे देना, उसमें म्यूजिक डाल के वो बंदा ज़्यादा ओपन करता है। चलो ठीक है, ठीक है, आपके पास टाइम है, आप इंशाल्लाह कर सकते हैं इस चीज़ को करें। तो पार्किंग ही पार्किंग है भाई चारों तरफ, और लाइट का इंतज़ाम है यहाँ पे, रात में आप आएँ 2 बजे 1:30 बजे तक कोई मसला नहीं है। वीकेंड पर फैमिलीज आई हुई हैं, दे मार 4:30 खाना पीना घर से बनवा के ले आओ, भले से एक आध बिरयानी ले आओ। भाई जो हम दिखाना चाह रहे थे कि ये आपका साइकिलिंग ट्रैक बना हुआ है पूरा, ज़बरदस्त किस्म का साइकिलिंग ट्रैक, दूर दूर जा रहा है, हम ऊपर चढ़े, हम फिर दोबारा पुल पे जाएंगे। हम इधर को भी कौन सा रास्ता दिया हुआ है उन्होंने, ये कौन सा है? ये वही गोल चक्कर है, गोल चक्कर वाला है, मतीन मतीन नहीं है मेरे भाई। ब्रिज से पहले जो जाता है ना, पीछे जो आता है, ये चुरंगी टू चुरंगी इन्होंने जनाब, ये उधर को भी रास्ता गया है, वो ढाबे जी की तरफ जा रहा है। अरे भाई पिंक वाली पूरी गाड़ी जा रही है, पिंकी ये भाई, ओ भाई ये साइकिल वाइकल चला रही है पब्लिक, हवा क्रॉस हो रही है, उसकी आवाज आ रही है श्वंग श्वंग। ये जनाब हम दोबारा है अल्लाह शहर की जानी, देखो लड़का ना आ गए। अच्छा फरकान भी ना बड़ा हरामी, फरकान ने कल डायलॉग ही मार दिया, कहते हैं घर में बता दिया, घर में बता दे भाई। वही एडनेक की बिल्डिंग रात के अंदर, दिल का दरिया बह ही गया। एडवर्टाइजमेंट की एडवर्टाइजमेंट, मजे का मजा।